इधर आए, आगे हैं, आगे हैं। आक के 2 फूल में से 2 लौंग आपने लेने हैं। ये देखें, ये एक, जैसे ये एक लौंग है, ये वाला। इसी तरह आपने किसी यहाँ से ये एक और लौंग आपको मिल जाएगा यहाँ से, ये दूसरा लौंग है। ये 2 लौंग आपने लेने हैं आक के। किसी किस्म की खांसी है, सांस का मसला है, दमा है, सांस सही तरीके से नहीं आता, चल फिर नहीं सकते, दवाइयाँ ले लेके थक गए हैं, अक गए हैं, परेशान हैं, मुसीबत ज़दा हैं, ये 2 लौंग आप दिन में सिर्फ 1 दफ़े खाना शुरू कर दें और इन तमाम मसाइल से निजात पाएँ। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।